नागपुर का वैभव माने जाने वाला मारबत उत्सव धूमधाम से मनाया गया। इस दौरान शहर के नेहरू पुतला चौक पर काली और पीली मारबत का ऐतिहासिक मिलन भी हुआ, जिसे देखने के लिए हजारों की तादाद में लोग पहुंचे। ठीक है, नागपुर में सुबह से ही बारिश हो रही है, लेकिन बारिश के बावजूद जो है मारबत का उत्साह बिल्कुल भी कम नहीं हुआ है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कितनी बड़ी संख्या में यहाँ मौजूद है और काली मारबत और पीली मारबत का जो ऐतिहासिक मिलन हो रहा है उसको कैद करने के लिए यहाँ पे मौजूद है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि जो काली मारबत और पीली मारबत का जो को सामने लाया गया और यहाँ पर जो है दोनों ही मारबत का जो मिलन हुआ है। एक काफ़ी पुरानी संस्कृति है नागपुर शहर की। करीब 200 साल से इस तरह का जो संस्कृति है यहाँ इसी चौराहे पर देखी जाती है। काली मारबत इसके ठीक पीछे इतवारी से निकलती है, जबकि पीली मारबत यहाँ से थोड़ी दूर तांडापेट इलाके से निकलती है। तो इस ऐतिहासिक चौक पर जो है इन दोनों ही मारबत का मिलन हुआ है और इसको देखने के लिए जो है बड़ी तादाद में मध्य पूर्व नागपुर के अलावा जो नागपुर और विदर्भ के जो आसपास के ज़िले से भी बड़ी संख्या में जो लोग यहाँ पे मौजूद है। यहाँ देखिए किस तरह से लोग जो है इस उत्साह में पूरी तरह से मगन है। डीजे की धुन पे लोग अपने आप को यहाँ पे लोग मौजूद है और नाच रहे हैं। और दूसरी तरफ देखिए इस तरह की तस्वीरें देखिए, लोग देखने के लिए अपने घरों की गैलरी में मौजूद है। तो कुल मिलाकर कहे तो एक ऐतिहासिक क्षण है और ऐतिहासिक क्षण को अपने मोबाइलों में और देखने के लिए यहाँ पर जो लोग मौजूद हैं। नागपुर से वीडियो जर्नलिस्ट दीनू सातपुते के साथ मैं फैसल खान, यूसे न्यूज़ के लिए।